दोस्तों, घर की रसोई में रखा हुआ अजवाइन सेहत की कई समस्याओं में निजात दिलाने का काम कर सकता है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं अजवाइन के 6 घरेलू नुस्खे। पहला, आधे सिर में दर्द होने पर 1 चम्मच अजवाइन आधा लीटर पानी में डालकर उबालें। पानी को छान कर रखें एवं दिन में 2 से 3 बार थोड़ा थोड़ा लेते रहने से काफी लाभ होगा। दूसरा, सरसों के तेल में अजवाइन डालकर अच्छी तरह से गर्म करें। इससे जोड़ों की मालिश करने पर जोड़ों के दर्द में आराम होता है। तीसरा, खीरे के रस में अजवाइन पीसकर चेहरे की झाइयों पर लगाने से फायदा होता है। चौथा, सर्दी गर्मी के प्रभाव के कारण गला बैठ जाता है। इससे निजात पाने के लिए बेर के पत्तों और अजवाइन की पानी उबालें, फिर उस पानी को छानकर उससे गलारे करें। इससे लाभ होता है। पांचवा, मुख में दुर्गंध आने पर थोड़ी सी अजवाइन को पानी में उबालकर रख लें, फिर इस पानी से दिन में 2 से 3 बार कुल्ला करने पर 2-3 दिन में दुर्गंध खत्म हो जाती है। छठवां, चोट लगने पर नीले या लाल दाग पड़ने पर अजवाइन एवं हल्दी की पोल्टिस चोट पर बांधने पर दर्द व सूजन कम होती है। तो ये थे दोस्तों, सेहत की कई समस्याओं में निजात दिलाती है अजवाइन। दोस्तों, आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।